परिंदों में काफी हद तक ये काबिलियत होती है कि गर्म मौसम में खुद को अपने अंदरूनी अज़ा को कदरे ठंडा रख सके, लेकिन बाज़ औक़ात हीट स्ट्रेस, हीट स्ट्रोक, गर्मी का तनाव इस कदर शदीद हो जाता है कि आपको ये वाले काम करके अपने कीमती चिकन्स की मदद करना पड़ती है। तब फ्लाक की अपने अंदरूनी अज़ा को ठंडा रखने की काबिलियत फिर से उजागर होने लगती है। सबसे पहला काम, आपने जिस भी जगह, जिस भी रिहाइशगाह में परिंदे रखे हुए हैं, वहां कोई ऐसी चीज लाजमी लगाएं जिसमें पोल्ट्री बर्ड्स अपनी जिस्मानी हरारत का कुछ ना कुछ हिस्सा मुंतकिल कर सकें। अगर आप रिहाइशगाह के अंदर बांस, डंडे, तख्ते, जंगले या मिलती जुलती अशिया का बंदोबस्त रखते हैं तो गर्म औकात में परिंदे डंडू पे बैठकर इजाफी जिस्मानी हरारत इन डंडू वगैरह में मुंतकिल करके खुद को ठंडा रखते हैं। लिहाजा जैसी भी रिहाइश का है, अंदर की जानब इस तरह के या मिलते जुलते सांचों का लाजमी बंदोबस्त करें जिन्हें फ्लाक रोस्टिंग, पर्चिंग के मकासद के लिए भी इस्तेमाल करेगा। अगर आपको डस्ट बाथिंग यानी कि मट्टी में नहाने वाले अमल की समझ है तो इस अमल का इस्तेमाल करके भी आप गर्मियों में पोल्ट्री बर्ड्स को अपना नॉर्मल जिस्मानी दर्जा हरारत बरकरार रखने में उनकी मदद कर सकते हैं। रिहाइशगाह के अंदर बिस्तर पे या बाहर ग्राउंड में या परिंदों के सेटअप के आसपास इस तरह से इतनी मिकदार में बेडिंग मटेरियल मौजूद हो कि जानदार इसमें पहलू के बल लेटकर इजाफी जिस्मानी हरारत का ज़िया कर सके, अपना इजाफी जिस्मानी टेम्परेचर मुंतकिल करके खुद को ठंडा रख सकें। पहली कोशिश यही होनी चाहिए कि बर्ड सेटअप के अंदर ही डस्ट बाथ बनाए जा सकें, और अगर किसी वजह से ऐसा मुमकिन ना हो तो बाहर की जानब खुली जगह पे मट्टी में नहाने का बंदोबस्त करें। शदीद गर्मी में जिस्मानी दर्जा हरारत नॉर्मल रखने का एक तरीकाकार ये भी है कि पेंटिंग की जाए, मुंह खोलकर तेजी से सांस लेकर गर्मी के तनाव का मुकाबला किया जाए। लेकिन पेंटिंग का नुकसान ये है कि हाँपने की वजह से जानदार के जिस्म से ताकत का ज़िया होता रहता है, जो कि परिंदे को रोज बरोज कमजोर करने का बायस बनेगा। मदाफती निज़ाम और पैदावार दोनों मुतासर होंगे। ऐसे हालात में कि जहां परिंदे पेंटिंग करने लगे तो नमी में इजाफा करें। यानी अगर गर्म तरीन मौसम में बर्ड सेटअप पे मुनासिब नमी का तनासब बरकरार रखने में कामयाब रहे तो तब ही आप अपने जानदारों को कामयाबी से गर्मी के मुज़र असरात से महफूज रख सकते हैं। अगर आपको इजाफी रोशनी की फहमी के लिए इस तरह से बल्बों को इस्तेमाल में लाना पड़ता है तो गर्मियों में रोशनी की शिद्दत को कदरे कम रखें, यानी लाइट इंटेंसिटी मध्यम रखें, ताकि परिंदे इजाफी हरारत से महफूज रहें।